यो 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 ओ देखो प्लेन। हेलो दोस्तों, देखो मेरे पास है आज एक मछली पकड़ने का ये हुक। और देखो मेरे इस हुक में क्या आ गया, ये देखो। वाव, एक बास, सीटी बास। वाव, एक फिशिंग हुक में सिटी बस आ गया। यू, और इसको रखते हैं इस बास्केट में। और फिर से मेरे ये मछली पकड़ने का कांटे को फेंकते हैं पानी में और देखते हैं इस बार क्या आता है। ये देखो क्या आ गया। वाव, ये क्या है। वाव, ये देखो एक डंपर है। इस बार एक डंपर आ गया। मोटू पतलू डंपर। वाव, और इसको भी रखते हैं बास्केट में यहाँ ऐसे। फिर से कोशिश करते हैं कि कुछ मिलती कि नहीं। देखो पानी में मेरा ये कांटा मैंने फेंक दिया, अब क्या आते हैं देखो। ओ कुछ आ गया, ये देखो ये क्या। वाव, ये देखो एक क्रेन। वाव, एक बहुत ही खूबसूरत क्रेन ट्रक। वाव, और इसको भी मैं कलेक्ट कर लूँ मेरे बास्केट में। फिर से फेंकते हैं इसको। चलो चलो चलो। यो, इस बार क्या आता है देखते हैं। ये देखो कुछ आ गया। हाँ, ये देखो एक सीएनजी ऑटो रिक्शा। वाह, बहुत ही खूबसूरत सीएनजी ऑटो रिक्शा आ गया। और इसको भी रखते हैं इस बास्केट में। और इसके बाद चलो फिर से एक बार करते हैं और देखते हैं क्या आता है। देखो देखो देखो, ये क्या हो, ये क्या है। वाह, ये देखो एनिमल केस ट्रक। वाह, इस बार मेरे चिप में एनिमल केस ट्रक आ गया। और इसको निकालते हैं और कलेक्ट कर लेते हैं मेरे बास्केट में। यो, चलो फिर से करते हैं। बहुत व्हीकल आ रहा है। चलो फिर से, मछली तो एक भी नहीं आ रहा है यार, टॉयज बहुत आ रहा है। और इस बार क्या आता है देखते हैं इस बार। चलो चलो चलो। ओ ये देखो, ये आ गया एक बस। वाव, एक ब्यूटीफुल डीबी एम्बुलेंस बस। इसको भी निकलते हैं। ओ देखो बहुत ही ब्यूटीफुल। और इसको रखते हैं बास्केट में। चलो फिर से करते हैं। चलो चलो। यो, चलो देखते हैं कि इस बार क्या आता है, क्या आएगा। तुम्हें क्या लगता है क्या आएगा, क्या आएगा, क्या क्या। हाँ देखो, वाह, इस बार तो प्लेन आ गया। वाह, एयरप्लेन, एक बहुत ही ब्यूटीफुल एयरप्लेन आ गया। और इसको भी मैं देखो चलाऊंगा। चलो, श्यू, बुम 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 बुम। और ये प्लेन भी यहाँ बास्केट में रख दिया। और फिर से ये मछली पकड़ने का हुक फेंकते हैं पानी में और देखते हैं कुछ मिलता है कि नहीं। इस बार देखो कुछ बड़ा है। हाँ, ये तो सबसे बड़ा है। और ये एक मोटर बाइक है। वाह, इसको निकालते हैं ऐसे। और देखो ये कितना ब्यूटीफुल है। 2 एक्स्ट्रा व्हील्स भी है। और इसको भी कलेक्ट कर लेते हैं मेरे बास्केट में। वाह, चलो चलो फिर से चलो। अभी भी बहुत खिलौने लेना बाकी है। अब देखो क्या आता है। क्या। वाह, ये देखो, ये आ गया एक कार, एक पुलिस वाला कार। और इसको निकालते हैं। और देखो 4 व्हीलर का ये पुलिस कार है। और इसको भी लेते हैं मेरे बास्केट में। यो, चलो फिर से मरते हैं पानी में। फेंको। यो, यस, फेंक दिया। अब देखना क्या आता है। वाह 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 वाह, ओ एक क्यूट व्हीकल आ रहा है। ये क्या है। वाह,
एक रेसिंग व्हीकल, रेसिंग कार। वाह, इसको निकालते हैं। सो गाइस चलो, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब। बाय बाय।